हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने क्रैक्ड हील्स को कैसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आप 4 टेबलस्पून हनी और एक टब में वार्म वाटर यानी गर्म पानी ले लें और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें आप 15 मिनट तक अपने फीट को सोक करें और प्यूमिक स्टोन से आप अपने फीट को क्लीन करें। 15 मिनट होने के बाद आप इसे टॉवल से अच्छे से क्लीन कर लें और अपने फीट में मॉइस्चराइज़र लगा लें। आप देखेंगे कि आपके क्रैक्ड फीट काफ़ी ठीक हो गए हैं। और अगर आपको मेरी आज की ये टिप पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप और भी नए नए टिप्स जान सकें।